नमस्कार दोस्तों, एक इन्वर्टर है ये 5.5 केवीए का माइक्रोटेक का 96 वोल्ट में 8 बैटरी का ये सिस्टम है। इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये हमिंग साउंड करता है। तो जब इसको खोल के देखा तो इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसका एक फ़ैन तो नया है, एक फ़ैन में दिक्कत है, वो काफ़ी हमिंग साउंड कर रहा है। तो इसका फ़ैन रिप्लेस करते हैं। जो इसके बैक साइड वाला ये तो नया है और ये ड्राइवर कार्ड लगे हैं। इसमें 2 ड्राइवर कार्ड लगते हैं, इसके साथ में 2 IGBT है। ये तो कोई अगर फॉल्टी होगी तो नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। फिलहाल ये फ़ैन रिप्लेस कर रहे हैं। फ़ैन की अगर फ़ैन दोनों ख़राब हो तो कई बार IGBT ड्राइवर कार्ड लगभग उड़ जाते हैं, क्योंकि ये हीट सिंक हीट होने के बाद IGBT वगैरह ख़राब होती है। अगर कस्टमर को नॉलेज है कि फ़ैन बंद हो गया तो वो अगर टाइमली इंजीनियर को बुला लेता है तो ठीक है, अदरवाइज कस्टमर का ज़्यादा नुकसान हो जाता है। तो ये कस्टमर ठीक था, इसने टाइमली बुला लिया कि फ़ैन में दिक्कत है, तो फ़ैन हमने रिप्लेस कर रहे हैं इसका। ज़्यादातर प्रॉब्लम फ़ैन की वजह से ही आती है। अगर फ़ैन वगैरह बंद हो जाते हैं, किसी वजह से काम नहीं कर रहे, तो हीट सिंक गर्म होकर ड्राइवर कार्ड IGBT खराब हो जाते हैं। तो